दोस्तों, जब कयामत बहुत करीब होगी और जब सूरज मगरिब से निकलेगा तो उसी दिन या अगले दिन मक्का का पहाड़ कोयतूर फटेगा और उसमें से एक अजीबोगरीब जानवर निकलेगा। जिस तरह हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पत्थर से निकली थी, इसी तरह ये जानवर भी निकलेगा जिसका नाम दाबतुल अर्ज होगा। उसकी लंबाई 60 गज होगी और चेहरा इंसान की तरह, पाँव ऊँट की तरह, गर्दन घोड़े की तरह, सुरीन हिरन की तरह, सिंग बारहसिंगे की तरह और हाथ बंदर की तरह होगा। और ये लोगों से बातें करेगा और इसके हाथ में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी होगी, जिससे ये लोगों के चेहरे पर निशान लगाएगा। तो जो मोमिन होगा उसका चेहरा चमकने लगेगा और जो काफिर और मुशरिक होगा उसका चेहरा काला पड़ जाएगा।